हेलो ट्रैवलर्स, बहुत दिन के बाद हम लोग ने सोचा कि कुछ छोटा ट्रैक करें, तो हम लोग ने सोचा है टप्पलवाड़ी जाने का। तो हम लोग सिर्फ 3 ही जन हैं, मैं, महिमा एंड तेजस हम लोग को ज्वाइन करेंगे आगे। सो लेट्स होप्स कि ये ट्रैक अच्छा हो जाए। और हम लोग ने टप्पलवाड़ी का नाम बहुत सुना है, सो लेट्स होप कैसे रहेगा, क्या रहेगा। और हम लोग लगभग अभी दोपहर के 11 बजे निकल रहे, तो होप्स 2 बजे तक हम लोग पहुंच जाएंगे। तो लेट्स सी, चलो चलते। और ये हमारे तेजस दादा, चलो चलते। फाइनली हम लोग टप्पलवाड़ी विलेज के यहाँ पे पहुँचे और यहाँ पे आप पार्किंग के लिए देख सकते हो। तो कोई टेंशन नहीं है कि पार्किंग करना है या नहीं, तो बहुत पार्किंग कर सकते हैं। और बहुत जन आए भी है। लेट्स होप्स अभी हम लोग जा रहे, तो चलो चलते हैं। और ये आप देख सकते हो एक छोटा सा झरना टाइप है, तो आपको क्रॉसिंग करना है। और आज पानी का फ़्लो कम है, इसके लिए चल रहा है, बट कभी कभी पानी का फ्लो ज़्यादा भी हो सकता है, सो बी सेफ। आपको यहाँ से स्टार्टिंग से आने के बाद यहाँ से होके आपको रिवर क्रॉस करके यहाँ से जाना है, मतलब क्योंकि टप्पलवाड़ी अपना उधर है। और झरना क्रॉस करने के बाद आपका फाइनली ट्रेल चालू होता है, जो आपका सब जंगल में जाना है। और हमारे दादा बहुत अच्छे से जा रहे हैं, दोनों साथ में चलते हुए आप देख सकते हो। पर इन लोग को ये नहीं पता, अरे भाई ये रूट भी है, ये भी है। हम इधर आए क्यों है? और मैं सिंपल रूट से जाऊंगा, क्योंकि ये रूट भी बहुत अच्छा लग रहा है। क्योंकि अब देख सकते हो पूरा अंधेरा और बहुत अच्छा है। मैं इधर आ चुका हूँ आगे, और ये लोग अभी तक इधर ही है। Oh my God! फाइनली हम लोग स्पॉट पे पहुँच चुके हैं। तो अभी हम यहाँ पे पानी में भी खेलेंगे। पानी कम है इसके लिए, और ज़्यादा फोर्स में नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा फोर्स है। लेट्स होप। और ये यहाँ से ऊपर जाने का भी रूट है, जहाँ से आप रैपलिंग कर सकते हो, तो वहाँ से रैपलिंग करके भी आ सकते हो।
और ये सुंदर सा वाटरफॉल है, आप देख सकते हो। और इतना सुंदर अच्छे से वाटरफॉल के यहाँ पे ये ऐसा दृश्य, ये देखो कहाँ कहाँ कांचें टूटी हुई है, कहाँ पानी का बॉटल है तो कहाँ बियर का बॉटल है। सब इतना अच्छा व्यू में ये सब होना बहुत बेकार है। तो प्लीज़ इट्स अ रिक्वेस्ट फ्रॉम माय साइड, ये सब करने मत आओ। और अगर ये कोई कर रहा है तो उनको रोको। हमारा ट्रैक ख़त्म हो चुका है, बहुत मज़ा आया और अब हम जाएंगे घर पे। सो बाय।